क्या आप जानते हो कि पहले कॉस्मोनॉट्स यानी कि रशियन अंतरिक्ष यात्री अपने साथ स्पेस में गन लेकर जाते थे, दूसरे एस्ट्रोनॉट्स को उछालने के लिए नहीं बल्कि जंगली जानवरों से बचने के लिए। और ये कोई नॉर्मल गन नहीं बल्कि 3 नली वाली पिस्टल थी, जिसमें एक में से राइफल की गोली चलती थी, दूसरे में से शॉट गन के गोले और तीसरे में से फ्लेयर। इसी के साथ साथ मछली पकड़ने का सामान, एक रामपुरी और बाकी जान बचाने की जरूरी चीजें एक सर्वाइवल किट में लेकर जाते थे, क्योंकि स्पेस से वापस दुनिया पर आते वक्त कभी कभी लैंडिंग कैप्सूल रिमोट एरियाज जैसे कि जंगल में लैंड हो जाया करते थे। फिर एस्ट्रोनॉट्स को ढूंढने में 2-3 दिन भी लग जाते थे। तब तक जंगली जानवरों से बचने और जिंदा रहने के लिए ये गन और बाकी सामान सर्वाइवल किट में दिया जाता था।